Techsil.com के YouTube चैनल पर मैं सीए सतबीर सिंह आपका स्वागत करता हूं। रेगुलर अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना ना भूलें ताकि जैसे ही हम कोई नया अपडेट डालें आपके पास इमीडिएटली यह अपडेट पहुंच जाए। इस जीएसटी न्यूज़ में हम लोग डिस्कस करेंगे कि यदि आप नई कार परचेज़ करते हैं किसी एक स्टेट में और दूसरी स्टेट में उसकी ट्रांसपोर्टेशन करते हैं और उस कार को पर्सनल पर्पज़ के लिए आपने परचेज़ किया है तो क्या आपको ई वे बिल को बनाना होगा। इसके लिए आप केरला हाई कोर्ट की जजमेंट को रेफ़र कर सकते हैं कुन मोटर कंपनी प्राइवेट लिमिटेड के केस में, जो कि 6 दिसंबर 2018 को डिलीवर की गई है। इस केस में व्यक्ति ने पुडुचेरी से कार को परचेज़ किया, लेकिन वह केरला के तिरुवनंतपुरम का रहने वाला था, इसलिए उसने कार को तिरुवनंतपुरम में ट्रांसपोर्ट किया, लेकिन रास्ते में ही केरला के जीएसटी ऑफिसर ने उसे डिटेन कर लिया क्योंकि इसके लिए ई वे बिल को नहीं बनाया गया था। केरला हाई कोर्ट ने रूल 138 को रेफ़र किया CGST रूल 2017, जिसमें कि सब रूल 14 दिया गया है, जो कि यह कहता है कि ई वे बिल को किन केस में बनाने की ज़रूरत नहीं है। यानी कि यदि गुड्स जो अनेक्स्चर में स्पेसिफाई की गई हैं वह ट्रांसपोर्ट की जा रही हैं तो ई वे बिल को बनाने की आवश्यकता नहीं है। और यहाँ पे बताया गया है कि यदि यूज्ड पर्सनल एंड हाउस होल्ड इफेक्ट को ट्रांसपोर्ट किया जा रहा है तो उस केस में ई वे बिल को बनाने की आवश्यकता नहीं है। इस केस में केरला हाई कोर्ट ने डिसाइड किया कि जीएसटी एक्ट के अंतर्गत टैक्स सप्लाई पे लगता है, ना कि नेचर ऑफ ट्रांसपोर्ट पे। इस प्रकार यदि गुड्स परचेजर के द्वारा पोजेशन में ले ली जाती है तो उसके बाद व्हीकल यूज़ हुआ माना जाता है, भले ही डिस्टेंस कितना भी हो। इस प्रकार जब गुड्स परचेजर के द्वारा परचेज कर ली जाती हैं एक स्टेट में तो उसे यूज पर्सनल इफेक्ट माना जाएगा, क्योंकि ये जो कार है वो पर्सनल पर्पज़ के लिए यूज़ की जानी है। इसलिए उसके बाद यदि इसका ट्रांसपोर्टेशन किया जा रहा है पुडुचेरी से तिरुवनंतपुरम में तो उसके लिए ई वे बिल को बनाने की आवश्यकता नहीं है। इस जजमेंट का लिंक इस जीएसटी न्यूज़ की वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। जीएसटी पर नई बुक्स मार्केट में आ गई हैं। इन बुक्स को रेफ़र करने के लिए लिंक इस जीएसटी न्यूज़ की वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। यदि आप जीएसटी के कंसेप्ट्स को समझना चाहते हैं या फिर जीएसटी के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप अनअकैडमी पर जाकर मेरी प्रोफाइल में वीडियोस को चेक कर सकते हैं, जिसका लिंक इस जीएसटी न्यूज़ की वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी दिया है। और आप अनअकैडमी की लर्नर ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक इस जीएसटी न्यूज़ की वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। जीएसटी, टैक्स और फाइनेंस के रेगुलर अपडेट के लिए आप टैक्सील की मोबाइल ऐप को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। आज की जीएसटी की न्यूज़ आपको कैसी लगी इसके बारे में हमें बताएं। लाइक करें और शेयर करें। जितना अधिक आप लाइक करते हैं और शेयर करते हैं उतनी ही अधिक हमें प्रेरणा मिलती है कि हम और भी अधिक अच्छी जीएसटी की न्यूज़ आप तक पहुंचा पाएँ। यदि आप जीएसटी से रिलेटेड रेगुलर अपडेट्स अपनी ईमेल आईडी पर मंगवाना चाहते हैं तो आप हमारे न्यूज़लेटर को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका लिंक इस जीएसटी न्यूज़ की वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। यदि आप हमारी प्रीवियस जीएसटी न्यूज़ को सुनना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट को रेफ़र कर सकते हैं।